नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल लेटेस्ट जॉब न्यूज़ बाय ओम पर। आज जो डाटा एंट्री की जो बड़ी भर्ती है वो इस प्रकार ऑल इंडिया बेस पे वैकेंसी है, +2 के बेस पे है और इसमें ओनली ज्वाइनिंग आपकी डाटा एंट्री मतलब आपका ओनली टाइपिंग टेस्ट पे ही इसकी ज्वाइनिंग हो जाएगी। और जिस भाई ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें लेटेस्ट अपडेट के लिए। ओके दोस्तों, चलते हैं अपनी वीडियो पे। आज की जो बड़ी भर्ती है वो इस प्रकार है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंतर्गत इसमें जो पोस्ट नेम है वो डाटा एंट्री ऑपरेटर DEO के अंतर्गत है। ये इसकी वेरियस वैकेंसी है। इसमें जो सैलरी दे रखी है आपकी वो 11,000 रुपये पर मंथ है। इसमें आपकी जो योग्यता की बात करें तो 12वीं +2 के बेस पे आपकी योग्यता है और मैक्सिमम एज लिमिट आपकी 35। इसमें आप फॉर्म भरने का जो आपका एप्लीकेशन फ़ीस वगैरह है वो जनरल और OBC के 500 रुपये की और SC ST के 250 रुपये की। इसमें जो सिलेक्शन मोड है आपका वो ओनली टाइपिंग टेस्ट होएगा। आपका कोई एग्ज़ाम इंटरव्यू वगैरह कुछ नहीं है, ओनली टाइपिंग टेस्ट के बेस पे इसकी ज्वाइनिंग होगी, सिलेक्शन होएगा और ऑनलाइन मोड ये फॉर्म भरा जाएगा आपका। ऑल इंडिया जॉब लोकेशन है, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है चंडीगढ़ की जो है। और इसकी जो स्टार्टिंग डेट फॉर्म भरने की है वो है 10 सितंबर 2020 और जो लास्ट डेट है वो है 16 सितंबर 2020। ओनली 6 दिन की इसकी डेट है। इधर से आप PDF देख सकते हो, इधर से फॉर्म वगैरह आप अप्लाई कर सकते हो। आशा करता हूँ दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। जिस किसी को इन जॉब के बारे में ज़्यादा जानकारी देखनी है, ये उसमें ज़्यादा जानकारी देखनी है तो आप हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है आप उसमें उसकी इस पूरी जानकारी देख सकते हैं, उधर से फॉर्म को अप्लाई भी कर सकते हैं। ओके दोस्तों, और जिस किसी दोस्त ने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है तो कृपया करके वो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।